नमस्कार दोस्तों, श्री मामा टेक सॉल्यूशन में आप सबका स्वागत है। क्या आप बीम डिटेक्टर अलाइनमेंट सीखना चाहते हैं तो यस टाइप करें। यह बीम डिटेक्टर नोटिफायर का है, एड्रेसेबल बीम डिटेक्टर है। ठीक है, यदि इस सिस्टम पर किस किस ने काम किया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। ये बीम डिटेक्टर नोटिफायर का एड्रेसेबल है। ये हमारा बीम डिटेक्टर अलाइनमेंट हो चुका है। ठीक है, इसकी रेंज की बात करूँ 100 मीटर इसका रेंज होता है। नेक्स्ट पार्ट देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड फॉलो करें। टेक्निकल वीडियो देखने के लिए सपोर्ट करें।